हाय फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं शाही पनीर। इसके लिए हम एक पैन लेंगे और उसमें बटर ऐड करेंगे। अब हम इस बटर को मेल्ट होने देंगे। जैसे ही थोड़ा बटर मेल्ट और गर्म हो जाए, इसमें हम ज़ीरा डालेंगे 1 चम्मच। अब हम इसमें 1 स्टिक डालेंगे दालचीनी की। हम थोड़ा इसमें लौंग ऐड करेंगे। आप 3 से 4 लौंग ले सकते हैं। इसमें अब हम 3 से 4 काली मिर्च ऐड करेंगे। अब हम इन खड़े मसालों को थोड़ी देर पकाएंगे ताकि इनका स्वाद निखर के तेल में आ जाए हमारे बटर में। अब ये बटर गर्म हो चुका है, तो हम इसमें 1 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। अब हम इस पेस्ट को थोड़ा पकाएंगे ताकि इसका स्वाद हमारे मक्खन में अच्छी तरह आ जाए। अब हम इसमें अपना प्याज ऐड करेंगे। हमने यहाँ काटे हैं 2 से 3 प्याज। इनको बारीक नहीं काटना है, ऐसे बड़े स्लाइसेस रखिए। अब हम प्याज को अच्छी तरह पकाएंगे। प्याज को चलाते रहें ताकि जल ना जाए। जलने के बाद स्वाद ख़राब हो जाएगा। जैसे ही देखिए अब ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर आप 3 से 4 ले सकते हैं। अब हम इसमें 2 से 3 हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब इस मसाले को थोड़ा पकाएंगे ताकि हमारे टमाटर जो हैं गल जाए अच्छी तरह से। अब हम इस पैन को ढक लेंगे ताकि ये अपनी स्टीम में पक जाए अच्छी तरह से। एक बार चेक कर लेते हैं कि ये पका है या नहीं। अब हम इसमें 8 से 10 काजू लेंगे। काजू आप और भी डाल सकते हैं, इससे और ये जो ग्रेवी है वो क्रीमी होती है। फिर थोड़ा पानी ऐड कर लेंगे यहाँ पर हम, और इसको 5 से 10 मिनट और पकाना है। चलिए चेक करते हैं कि ये कितना गल चुका है। अब हम एक पैन में थोड़ा मक्खन लेंगे। देखिएगा मक्खन जल ना जाए, इसलिए थोड़ा सावधानी से और कम आंच पे पकाइए। अब इसमें एक से 2 पत्ते तेज पत्ता डालेंगे हम। जो हमने पहले का मिक्सचर था उसको हम ग्राइंड किया और हम यहाँ पर छान रहे हैं इसको, ताकि जो करी है आपकी स्मूथ बने। हम थोड़ा एक आधी चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। और जो हमारा मिक्सचर था उसको हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा इसको पहले हम पका लें और उसके बाद मिक्सचर को इसमें ऐड करेंगे हम। चलिए आप उस मिक्सचर को ऐड करें। अब ये जो करी है इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक कि अपना तेल ना छोड़ दे। 1 चम्मच नमक डाला है हमने यहाँ पर। अब ये नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं।
आपने करी को मीडियम फ्लेम पे पकाना है। हमने अब एक चम्मच धनिया ऐड किया है इसमें, धनिया पाउडर। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। अब इसे 5 से 10 मिनट पकाएंगे ढककर, ताकि करी अपना तेल अच्छी तरह छोड़ दे और प्याज का कच्चापन ना रहे इसमें। अब हम जो अपने पनीर काटा था, पनीर के क्यूब्स, उनको डालेंगे। पनीर डालने के बाद इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि फिर पनीर टूटने लगेगा। अब हम इसमें थोड़ा सा क्रीम डालेंगे। क्रीम आप लगभग आधा कप ले सकते हैं। क्रीम से इस करी का कलर काफ़ी अच्छा हो जाता है। कलर हमें करी का वैसे भी लाइट चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा गरम मसाला ऐड करेंगे। हमने जो गरम मसाला डाला है उसको हम अच्छी तरह करी में मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें लगभग 1 चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी हमने क्रश की हुई है। कसूरी मेथी से इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। अब इसे मिला लीजिए करी में अच्छी तरह से। अब इसे ज़्यादा देर नहीं पकाना है, लगभग 5 मिनट और पकाना है इसे। थोड़ी क्रीम हमने और ऐड की है, ताकि इसका, दिस इज़ फॉर ओनली प्रेजेंटेशन। लीजिए, हमारी शाही पनीर तैयार हो चुकी है। इसको अब हम प्रेजेंट करेंगे एक बाउल में। इसको बटर और क्रीम से गार्निश कीजिए और इन्जॉय कीजिए इसको अपने रोटी या फिर चावल के साथ। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल।